जैसा कि दोस्तों देख रहे हैं मेरे पास है Vivo V60e फोन। दोस्तों आप इस फोन में रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं या फिर लगाना चाहते हैं दोस्तों, तो इसको कैसे लगाएंगे आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को यही बताऊं। दोस्तों चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपनी यहाँ से सेटिंग को ओपन कर लेंगे। दोस्तों जैसे सेटिंग को ओपन करेंगे आपको थोड़े आपके फोन में देखिए कुछ इस तरह इंटरफेस शो हो जाए। तो आपके फोन में देखिए साउंड और वाइब्रेशन का ऑप्शन आया दोस्तों, इस पर आप ऐसे क्लिक कर देंगे। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको थोड़ा स्क्रॉल करेंगे नीचे आ जाएंगे तो आपके फोन में देखिए फोन रिटर्न का ऑप्शन आएगा। दोस्तों इस पे आप ऐसे क्लिक कर देंगे। आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके फोन में देखिए कुछ इस तरह इंटरफेस शो हो जाए। दोस्तों आपको जो भी रिटर्न यहाँ से लगाना है दोस्तों वो रिटर्न यहाँ से आपको लगा लेना है। दोस्तों जैसे लगा लेंगे दोस्तों आपके फोन में सक्सेसफुली रिटर्न चेंज हो जाएगी दोस्तों और दूसरी लग जाएगी। दोस्तों मेरा अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें।